Okay, students, strength is very less. I hope few more students are going to join soon. Let us start with discussion of back exercise and question answers of lesson 7. As you know, we have already covered the chapter, right? Today we will be doing the discussion of back exercises. Before that, let me tell you, your all the tests are checked and sent to you, right? And I hope all of you have seen the marks, but I am not happy with so many absentees in the test. Your class has maximum absentees and only few students have enrolled in the classroom of teachment. You all are requested to enroll yourself, and from next time come prepared with a test, right? Is that clear? Okay, let us start with discussion of back exercise and question answers. Hope you all are having your books with you. First is correct the following statements and rewrite them in your notebooks. Means statements are given to you which are not correct. There is some problem in these. You have to correct that statement. Right? So the first is stem absorbs water and minerals from the soil. What is the correct answer? Yes, instead of stem, there will be root. Roots, they absorb water and minerals from the soil. Okay. Then leaves hold the plant upright. Stem hold the plant upright. Stem hold the plant upright. Stem aayega yahan pe. Stem. Next. Stems conduct water to the leaf. Roots conduct water to the leaf. Right answer is stem. Okay. Then the number of petals and stamens in a flower is always equal. Instead of stamen, it is sepals. Or agar aapko isko hi continue karna hai. The number of petals and stamen in a flower is unequal. Aap dono changes kar sakte ho. Agar aap stamen ko change kar rahe ho to sepal aa jayega. Agar aap equal ko change karna chahte ho to unequal aa jayega. Is that clear? Yes, Rishita, got it. Then if the sepals of a flower are joined together, its petals are also joined together. उसने कहा है अगर एक फ्लावर में सेपल्स आपस में ज्वाइन है तो इट मींस उसकी जो पेटल्स हैं वो भी आपस में ज्वाइन है. नहीं, नॉट नेसेसरी. अगर सेपल्स ज्वाइन है तो ये जरूरी नहीं है पेटल्स भी ज्वाइन हो. सो व्हाट वी विल राइट, इफ द सेपल्स ऑफ अ फ्लावर आर ज्वाइंड टुगेदर देन द पेटल्स आर not necessarily joined, right? Yes. Not necessarily joined. You don't have book? Why? Bring the book. Okay, then students, next is if the petals of a flower are joined together, then the pistil is joined to the petal. Not necessarily. Again, here answer is not necessarily. If the petals of a flower are joined, it is not necessary that pistil is also joined. Right? Is that clear? Yes, ma'am. Next question. Draw a leaf, taproot, and a flower. Bacche, ha
हमने सारे डायग्राम्स की लिस्ट बना ली हुई है, वो हम सारे ड्रॉ कर रहे हैं, तो ये क्वेश्चन अपने आप उसमें कवर हो गया, ठीक है। देयर इज नो नीड टू मेक सेपरेट क्वेश्चन आउट ऑफ दिस, वी आर ऑलरेडी डूइंग इट, तो हमारा वो साथ साथ चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैन यू फाइंड अ प्लांट इन योर हाउस और इन योर नेबरहुड विच हैज अ लॉन्ग बट वीक स्टेम? कैन यू फाइंड अ प्लांट जिसकी लंबी बट वीक स्टेम हो? तो पहला आंसर होगा यस। विच इज द प्लांट? मनी प्लांट। विच इज द कैटेगरी? क्लाइंबर। क्या है? क्लाइंबर। सो इस एक क्वेश्चन में देर आर थ्री क्वेश्चन, कैन यू सी द प्लांट, तो आंसर इज यस, नेम द प्लांट मनी प्लांट, एंड कैटेगरी इज क्लाइंबर। सो दिस थर्ड क्वेश्चन यू हैव टू राइट इन द नोटबुक, कंप्लीट सेंटेंसेस में यस वी कैन फाइंड अ प्लांट इन अवर हाउस विद वीक स्टेम, राइट, द नेम ऑफ द स्टेम इज, नेम ऑफ द प्लांट इज मनी प्लांट, एंड द कैटेगरी टू विच इट बिलोंग इज क्लाइंबर। क्लियर? भवेश मोंगा, यू वॉन्ट टू से समथिंग? मैम नो मैम, फोर्थ का आंसर देना है। तो मैंने तो अभी थर्ड पे ही हूं मैं। ओके, फोर्थ, थर्ड वाला क्वेश्चन कॉपी पे करोगे। फोर्थ, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ स्टेम? भवेश मोंगा देना चाहता था आंसर। यस भवेश, इट होल्ड्स द प्लांट अपराइट, it helps in conduction of water from roots to all the parts of plant, it stores food in many plants, for example sugarcane, potato, onion, etc. very right, very right. potato hai beta ji, wo to answer bata raha hai aur maine aapko ye karwa chuki hu main already। अपनी नोट्स कॉपी खोलो, उसमें लिखे नहीं हुए हैं आपने? यस। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी कॉपी पे करोगे। फोर्थ नंबर फाइव, विच ऑफ द फॉलोइंग लीव्स हैव रेटिकुलेट विनेशन? रिशिता? यस मैम। मैम चाइना रोज। चाइना रोज एंड तुलसी, राइट। ग्रास में पैरेलल विनेशन होती है प्रेरणा। थर्ड फोर्थ कर लिया कॉपी में। सिक्स्थ क्वेश्चन, इफ अ प्लांट हैज, इफ अ प्लांट हैज फाइब्रस रूट, व्हाट टाइप ऑफ विनेशन डू इट्स लीव्स हैव? जो यहां बैठे हुए हैं, अगर अगर फाइब्रस रूट है तो किस तरह की विनेशन होगी? पैरेलल, वेरी राइट। वेरिएशन नहीं है प्रेरणा, इट इज विनेशन, ठीक है। सो इफ अ प्लांट हैज फाइब्रस रूट, इट विल हैव पैरेलल विनेशन। क्लियर कनेश, आर यू गेटिंग? बिल्कुल करना है फेयर पे। नंबर सेवन, इफ अ प्लांट हैज लीव्स विद रेटिकुलेट विनेशन, What kind of roots will it have? अगर reticulate venation है, tap root. If a plant with has leaves with reticulate venation, then it will have tap root. Is that clear? Then ये भी करोगे copy पे seventh question. After this, number eight. नहीं भवेश, नो। इज इट पॉसिबल फॉर यू टू फाइंड आउट वेदर अ प्लांट हैज टैप रूट और फाइब्रस रूट्स बाय लुकिंग एट द इंप्रेशन ऑफ इट्स लीफ ऑन अ शीट ऑफ पेपर? उसने कहा है, क्या मतलब है, एक लीफ दिया गया आपको, उसको आप पेपर के ऊपर चिपका दो, उसके बाद उठा लो, मतलब उसका इंप्रेशन आ जाएगा, ठीक है, उसकी छाप पड़ जाएगी,
क्या उसकी छाप को देख के आपको बता सकते हो कि ये कौन सा लीफ है? नो नो नॉट एग्जैक्टली, क्योंकि कई बार जो वेन्स होती हैं वो बहुत अंदर होती हैं, वो बाहर तो आती नहीं है, वेन्स की तो छाप ही नहीं आती, सिर्फ मेन वेन की आती है और आउटर बॉर्डर की आएगी, अंदर की तो आती नहीं, सही साइड वेन्स की। सो नॉट एग्जैक्टली, आप एग्जैक्टली बता नहीं पाओगे, राइट? व्हाट आर द पार्ट्स ऑफ अ फ्लावर? हु विल टेल द आंसर? हाँ जी, द पार्ट्स ऑफ अ फ्लावर आर स्टेमन, पिस्टिल, मैम, एंथर, फिलामेंट। स्टेमन के अंदर एंथर फिलामेंट आ गया ना, तो अलग नहीं करोगे? मैम सेपल्स, मैम थैलेमस, मैम पेटल्स, पेटल्स, मैम वो पेडिसल, यस, स्टेमन, पिस्टिल, पेटल्स, सेपल, थैलेमस, यू कैन राइट। नहीं, ये अलग क्वेश्चन है, व्हाट आर द पार्ट्स ऑफ फ्लावर? नो नी, डायग्राम्स अलग बना रहे हैं, उनको अलग ही रहने दो। इज दैट क्लियर? देन नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आप कॉपी पे करोगे, नाइन्थ क्वेश्चन। भव्या, यू वॉन्ट टू से समथिंग? भव्या, आपको कुछ कहना है बेटा? नो मैम, वही मैंने इसी का ही आंसर देना था। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रॉम द फॉलोइंग प्लांट्स विच ऑफ देम हैव फ्लावर्स? इसमें से किसके पास फ्लावर्स हैं? ये आप खुद सर्च करो, देखो इन प्लांट्स को और इसके आंसर देख लिखो, किस किस के पास फ्लावर्स होते हैं, कौन कौन से प्लांट में, जैसे ग्रास, ग्रास के फ्लावर होते हैं, यस, मेज, मेज के, यस, वीट, वीट को फूल नहीं पड़ता कनक को, जैस, चिल्ली, चिल्ली को भी होते हैं, टमाटो, तुलसी, तो ये आप खुद सर्च करोगे, अपने आप देखो प्लांट्स इधर उधर से ढूंढो कहाँ है ये प्लांट्स और देखो, दिस क्वेश्चन यू हैव टू डू इट ऑन योर ओन, ओके? नेक्स्ट 11th क्वेश्चन, नेम द पार्ट ऑफ प्लांट विच प्रोड्यूसेस फूड, कौन सा पार्ट फूड प्रोड्यूस करता है? ऋत्विक, प्लांट का कौन सा पार्ट फूड प्रोड्यूस करता है? प्लांट फ्लावर फूड प्रोड्यूस करते हैं? जशन, वेरी गुड, नेम द पार्ट ऑफ प्लांट विच प्रोड्यूसेस फूड। कब से थर्ड से मैं साइंस पढ़ा रही हूं आपको? लीफ, विच पार्ट मेक्स द फूड? लीफ। नेम द प्रोसेस विच इज कॉल्ड Photosynthesis. What do we call the process? Photosynthesis. So leaf prepares the food for the plant. Name of the process involved is photosynthesis. Is that clear? Again, this you have to do in the notebook. In which part of a flower you will find the ovary? Pistil. And it is the lower most part, you know that. Having ovules. Name two plants. ये भी करोगे आप कॉपी पे, 11th, 12th दोनों हो गए। उसके बाद name two plants in which one has joined sepals and the other has separate sepals. Joined sepals वाला बताओ कौन सा है? आपको दो तरीके के बताने हैं, एक ज्वाइंट सेपल्स, एक सेपरेट सेपल्स। पहले ज्वाइंट सेपल्स बताओ। भव्या, जिसकी सेपल्स ज्वाइन होती हैं? मैम ज्वाइंट सेपल मैम वन इज कॉटन, कॉटन, टमाटो, लौकी, नोट डाउन। सेपरेट सेपल्स भवेश, रोज, मैम हिबिस्कस, हिबिस्कस, मस्टर्ड,
Mustard. Sunflower is a group of flowers. मैम चाइना रोज. वो हिबिस्कस को ही चाइना रोज बोलते हैं. मस्टर्ड दतुरा. मस्टर्ड लोटस जैस्मीन रोज राइट. मस्टर्ड लोटस जैस्मीन रोज. एक बेटा आपकी बुक में ना पेज नंबर 60 पे एक बॉक्स दिया हुआ है ब्लू कलर में का उसमें लिखा हुआ है व्हेन चूजिंग. यस पढ़ो करिश. क्राइसेंथेमम हाँ आपने देखा होगा जो सनफ्लावर होता है. सनफ्लावर सबने देखा ना ऐसे होता है ऐसे. ये एक सिंगल फ्लावर नहीं है. दिस इज अ ग्रुप ऑफ फ्लावर्स राइट. इसलिए अभी हम इसको ऐसे ऐसे होता है ना. इट इज अ ग्रुप ऑफ फ्लावर्स ठीक है. इसलिए अभी हम इसको स्टडी नहीं करते. हम हायर क्लासेस में करेंगे राइट. इज दैट क्लियर. हाँ जी ये मेरे से अभी कोई पूछ रहा था सेपरेट. रितिशा आप क्या पूछ रहे थे सेपरेट सेपल्स के जॉइंट सेपल्स. हंसी की क्या बात है. क्या बात है कनिष. जॉइंट सेपल्स रिशिता. जॉइंट में कॉटन टमेटो लौकी धतूरा. धतूरा धतूरा इज अ फ्लावर. और क्या लिखते हैं. हाँ जी कमिंग टू एक्स्ट्रा क्वेश्चंस. बिफोर एक्स्ट्रा क्वेश्चंस नोट डाउन द क्वेश्चंस व्हिच यू हैव टू डू इन कॉपी. मैं दोबारा से रिपीट कर रही हूँ. क्वेश्चन नंबर 3, 4, 3, 4, 6, 7, 9, 11, 12, 13. This is smartwatch. Give it to me. दे दो. वॉच दो मुझे. सिम है इसके अंदर. तो आप स्मार्ट वॉच लेके क्यों आते हो स्कूल में. इट इज नॉट अलाउड. खोलो जरा इसको. आप तो कह रहे हो सिम नहीं है फोन कनेक्ट हो रहा है. ये कल से यू नीड नॉट टू वियर द वॉच. बच्चे स्मार्ट वॉचेस आर स्टिल नॉट अलाउड इन द स्कूल. एम आई क्लियर. ओके कमिंग टू एक्स्ट्रा क्वेश्चंस. फर्स्ट क्वेश्चन राइट फंक्शंस ऑफ लीफ. राइट फंक्शंस ऑफ लीफ. राइट फंक्शंस ऑफ लीफ. राइट फंक्शंस ऑफ लीफ. नंबर टू हाउ विल यू प्रूव दैट लीव्स लूज वाटर. लूज वाटर. ये आपकी बुक में एक्टिविटी दी हुई है ट्रांसपीरेशन वाली जिसमें वो हमने बताया भी था आपको. एक प्लांट लेके उसके लीफ को आपने पॉलीथीन में बांध देना है. देन आफ्टर फ्यू आवर्स व्हाट यू विल सी उसके अंदर पानी ड्रॉपलेट्स है. वो कहां से आए लीफ में से ठीक है. बिकॉज लीव इज लूजिंग द वाटर. क्लियर. इट शोज ट्रांसपीरेशन. नेक्स्ट क्वेश्चन कनव क्या रिपीट करना है. हाउ विल यू प्रूव दैट लीव्स लूज वाटर. इज दैट क्लियर. देन नेक्स्ट क्वेश्चन. यस आयुषी योर डाउट.
मैम मैंने पूछना था आपने फंक्शंस ऑफ लीव के बाद हाउ विल यू प्रूव दैट वाला ही क्वेश्चन बोला ना. हाँ जी बिल्कुल. आई होप इट इज क्लियर टू ऑल. देन स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन, राइट फंक्शंस ऑफ रूट. राइट फंक्शंस ऑफ रूट. Write functions of root. Next question, why you should not choose sunflower? You should not choose sunflower to study because it is not a single flower, it is group of flowers. Right? Then next question है मेरा, define stamen and pistil. Define stamen and pistil along with their parts. Parts. Stamen के part हैं, अकेला stamen नहीं आपने define करना. Anther, filament. Pistil आ जाओ. Stigma, style, ovary, ovules, right? Next question 6. Write functions of flower. Write functions of flower. I am going to repeat all the extra questions again. 6 questions. I am going to repeat again. Write functions of leaf. Number 2, how will you prove that leaves lose water? Write functions of root. Then why you should not choose sunflower to study? Then define stamen and pistil along with their parts. Then write functions of flower. With this, we have finished our syllabus. If you have any doubt in this, you can ask. Second question, Bhavesh, extra ka? How will you prove that leaves lose water? Bhavya? Bhavya? Yes, ma'am. Ma'am, by exercise ke na first question ke E or F part bata do. If the sepals of a flower are joined together, its petals are not necessarily joined. कोई जरूरी नहीं है वो भी join हो. इसी तरह 6, if the petals of a flower are joined together, then the pistil is not necessarily joined to the petal. Right? प्रेरणा प्रेरणा हमने उस दिन लिस्ट बनाई थी डायग्राम्स की, राइट? वो सारे डायग्राम्स बनाने हैं. यस कनव, यस कौन कौन से जो मैंने बोले करने हैं उनके ऑपोजिट वाले नहीं करने. 9, 11, 12, 13 करने हैं. रिशिता, रिशिता, यस मैम, डाउट, एक्स्ट्रा क्वेश्चन की, मैम, एक्स्ट्रा क्वेश्चन की सेकंड का आंसर, एक्स्ट्रा क्वेश्चन के सेकंड का आंसर आपकी बुक में एक्टिविटी दी हुई है, ट्रांसपिरेशन वाली एक्टिविटी है. ये देखिए पेज नंबर 56 पे एक्टिविटी 4 है, ठीक है? इसमें से आप देखो, ढूंढो क्या लिखना है. राइट नित्या, नित्या चैप्टर, मैम 12 चैप्टर रिवाइज ही करने हैं ना. कौन सा मैम? इलेक्ट्रिसिटी एंड सर्किट्स रिवाइज करना, मतलब
मैम वो भी आना है इस सिलेबस में, बिल्कुल आना है, बिल्कुल आना है, रिवाइज क्यों करना है, वो लर्न करना है, ठीक है। अच्छा स्टूडेंट्स एक और बात, हमारा ये सिलेबस तो खत्म हो गया है बट अभी हमारे साइकिल्स पढ़े हैं एयर वाले चैप्टर के। साइकिल्स आर लेफ्ट, साइकिल क्या होते हैं, जैसे यू रिमेम्बर वाटर साइकिल वगैरह करा था हमने, थर्ड से हम स्टार्ट कर देते हैं, हाँ वो अगेन वापस आ गया इन द फॉर्म ऑफ वाटर, रेन, स्नो, फिर वो वापस कैसे ऊपर जाता है, राइट। तो राइट नाउ हमारे सिलेबस में है नाइट्रोजन साइकिल, ऑक्सीजन साइकिल, कार्बन साइकिल, तीन साइकिल हैं। वाटर वाला चैप्टर हम नहीं कर रहे तो हम वो नहीं करेंगे, अदरवाइज वाटर साइकिल भी था। तो अभी हमने तीन साइकिल्स करने हैं, वी विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम टुमारो। दीज साइकिल्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दे जनरली कम इन एग्जाम्स इन 5 marks, ठीक है। हम एयर वाला चैप्टर कर चुके हैं बट साइकिल्स हम अब करेंगे। अगर आपको कोई डाउट है यू कैन आस्क मी राइट नाउ फ्रॉम दिस सिलेबस, बिल्कुल मैं कह रही हूँ 5 marks के आते ही आते हैं। बस हम करेंगे, ठीक है। अच्छा बेटा कुछ बच्चों का यहाँ पे मैसेज था, विनेशन की डायग्राम बना दो, विनेशन मैं बना देती हूँ दोबारा से, यू कैन ऑल्सो ड्रॉ। हाँ जी बोलना नहीं बेटा, हाँ जी भव्य, डी पार्ट, डी पार्ट है द नंबर ऑफ पेटल्स, हु वाज देयर, कौन सा सर, विशाल नहीं, मेरी क्लास है, केड़ी क्लास, लैब, क्यों विशाल भैया इन्हों ना बंद ना करा करो, मेरे कंटिन्यूअसली लेक्चर होते हैं, मैं 1 बजे तो बाहर आके इतने करने हैं। चलो यस भव्या, डी पार्ट, नंबर ऑफ पेटल्स एंड सेपल्स इन अ फ्लावर इज ऑलवेज इक्वल, राइट। ओके विनेशन ड्रॉ करने जा रही हूं, जस्ट सी, What we have to do, we have to draw a leaf. Right? This is, I am going to draw reticulate venation. Those who are sitting here, draw right now. Reticulate venation. How to draw? Like this. This is reticulate. Where there is? Network of veins. Veins don't run parallel to each other. Right? I cannot see from such a distance. This is reticulate venation. You can see network of veins. Right, then parallel venation, this is a leaf, veins they run parallel to each other. जैसा मर्जी बना लो, कौन से टाइप का कह रहे हो, बनाना का लीफ होता है जैसे, हम वो भी बना सकते हैं, ये भी बना सकते हैं, दोनों टाइप के लीफ होते हैं, वो भी पैरेलल ही होती है, लाइक दिस, नेटवर्क नहीं ना होता इसमें वेन्स का, लाइक दिस, ये भी पैरेलल है। अर्जुन यू आर सेइंग लाइक दिस, और ये सारी यहां से आती है मेन वेन से, ये ऐसे, राइट, दिस इज पैरेलल विनेशन, ये दोनों एग्जांपल्स होती हैं पैरेलल की, राइट।
ड्रॉ इट राइट नाउ, अच्छे से बनाओ. एनी अदर डाउट? पैरेलल विनेशन आई हैव ड्रॉन, रेटिकुलेट विनेशन. लेबलिंग क्या है इसमें? दीज आर मेन वेन, साइड वेन. इसमें मेन वेन और साइड वेन में कोई डिफरेंस नहीं होता. हेयर वेन्स रन पैरेलल, ये मेन वेन है, ये साइड वेन्स है. बाकी वो लीफ वाली है, दिस इज लीफ टिप, दिस इज पिटियोल, लीफ बॉडी, वो सारी लीफ की लेबलिंग है. है तो लीफ ही, यहाँ पे हम सिर्फ विनेशन की बात कर रहे हैं. राइट? एनी डाउट टू एनीवन? हरी आप, किसी को कुछ पूछना है? Any doubt to anyone here? Draw it right now. Show me. ये ठीक करो. Reticulate. It is not correct. Parallel. देखो सारी parallel जा रही हैं. बनाना में, ग्रास में, बनाना में. हाँ जी.